तो गाइस आज मैं बना रही हूँ भिंडी, बेसन और चावल के आटे की भिंडी की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए पहले भिंडी को काट लेते हैं। तो गाइस मैंने ये भिंडी काट ली है इस तरह से। तो गाइस ये भिंडी, ये मेरी प्याज और हरी मिर्च, यहाँ मेरा तेल गरम हो रहा है। तो गाइस ये मेरा तेल हो गया है, इसमें मैंने डाला हींग, इसमें डाला है जीरा, जीरे के बाद मैं ऐड करूँगी प्याज और हरी मिर्च। तो गाइस ये मैंने डाला है हल्दी और धनिया पाउडर, थोड़ी सी मिर्च, इसको मैं अच्छे से भूनूंगी मसाले को। इसमें ऐड करूँगी ये भिंडी, भिंडी के बाद करूँगी मैं नमक ऐड, नमक के बाद करूँगी अमचूर पाउडर, अमचूर पाउडर के बाद जो है इसमें बेसन ऐड करूँगी, 1.5 चम्मच बेसन। तो गाइस अब मैं जो है इसको ऐसे ढक के बनाऊँगी। तो गाइस एक बार अपनी भिंडी चेक कर लेते हैं। ये देखिए तो गाइस मेरी भिंडी बनके तैयार है बेसन की। अब देख सकते हैं, ये देखिए पास से इसका कलर देखना, मस्त बनी है बिल्कुल, और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है ये। वीडियो अच्छी लगी लाइक सब्सक्राइब शेयर। जब तक के लिए राधे राधे।